नमस्कार। आज एक कविता, प्रश्नों भरी कविता लेके आई हूँ। एक ऐसा प्रश्न जो मैं कई बार अपने आप से ही पूछती हूँ कि लोग घर क्यों छोड़ देते हैं। इतनी असुरक्षा का एहसास क्यों होता है कि लोग पलायन करने के लिए मजबूर हो जाते हैं। सदियों से संजोई हुई धरोहर को कैसे भूल जाते हैं। मेरी कविता में यही प्रश्न है। अगर किसी के पास इस प्रश्न का उत्तर होगा, कृपया कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा। आइए सुनते हैं कविता। प्यारे से गाँव की छोटी सी बस्ती, प्यारे से गाँव की छोटी सी बस्ती, छोटी सी बस्ती में आपा और मम्मी। प्यारे से गाँव की छोटी सी बस्ती, छोटी सी बस्ती में आपा और मम्मी। आपा शब्द का इस्तेमाल इसलिए किया है, उर्दू में आपा बहन को बोलते हैं, लेकिन जिनका मैं जिक्र इस कविता में कर रही हूँ उनको हमारे पिताजी आपा कह के बुलाते थे और इसलिए हम भी आपा ही बोलते थे, तो उन्हीं को संबोधित कर रही हूँ। प्यारे से गाँव की छोटी सी बस्ती, छोटी सी बस्ती में आपा और मम्मी। आपा और मम्मी का लंबा दुपट्टा, आपा और मम्मी का लंबा दुपट्टा, सायों में जिनके बचपन था पलता। बस्ती से बहती वो शीतल सी धारा, बस्ती से बहती वो शीतल सी धारा, झांकता जिसमें आकाश प्यारा। बस्ती से बहती वो शीतल सी धारा, झांकता जिसमें आकाश प्यारा। वो पेड़ों का जुरमुट, वो चिड़ियों की चूं चूं, वो पेड़ों का जुरमुट, वो चिड़ियों की चूं चूं, बचपन की झिलमिल में कोयल की कूकू। वो पेड़ों का जुरमुट, वो चिड़ियों की चूं चूं, बचपन की झिलमिल में कोयल की कूकू। वो मस्जिद का आंगन, वो मस्जिद का आंगन, वो मंदिर की नदियाँ, वो मस्जिद का आंगन, वो मंदिर की नदियाँ। वो हरा दुपट्टा, वो हरा दुपट्टा और लाली सी बिंदिया, वो हरा दुपट्टा और लाली सी बिंदिया। वो अजान की आवाज़, वो अजान की आवाज़ और संध्या का पूजन, वो अजान की आवाज़ और संध्या का पूजन। वो आसान सा जीवन, वो आसान सा जीवन, न कोई भी शोषण, वो आसान सा जीवन, न कोई भी शोषण। जाने कहाँ से आंधी सी आई, जाने कहाँ से आंधी सी आई, आपा और मम्मी की चुनरी उड़ाई। जाने कहाँ से आंधी सी आई, आपा और मम्मी की चुनरी उड़ाई। नदियों के पानी में रख्तों का बहना, नदियों के पानी में रख्तों का बहना, चुप हो के चिड़ियों का कुछ भी न कहना। नदियों के पानी में रख्तों का बहना, चुप हो के चिड़िया का कुछ भी न कहना। वो कोयल का रोना, वो कोयल का रोना, वो उल्लू की चीखें, वो कोयल का रोना, वो उल्लू की चीखें। वो बचपन का मरना, वो बचपन का मरना, वो पकवान फीके, वो बचपन का मरना, वो पकवान फीके। वो दीवारों में सायों का उगना, वो दीवारों में सायों का उगना। वो निर्मम हाथों से बस्ती का जलना, वो दीवारों में सायों का उगना, वो निर्मम हाथों से बस्ती का जलना। आपा की ममता का तिल तिल के मरना, आपा की ममता का तिल तिल के मरना। मम्मी की आंखों से आंसू का जड़ना, आपा की ममता का तिल तिल के मरना। मम्मी की आंखों से आंसू का जड़ना। वो अब्बा और डैडी की लंबी जुदाई, वो अब्बा और डैडी की लंबी जुदाई। जाने किसने मेरी बस्ती जलाई, जाने किसने मेरी बस्ती जलाई। उसी बस्ती का सपना आंखों में लिए मैं एक बार गई थी वहाँ पे। ज़मीन तो वही थी, लेकिन बस्ती का नामो निशान नहीं था।
मेरा घर कहाँ है ये मैं ढूंढ ही नहीं पाई। ये उम्मीद कि फिर से शायद वो बस्ती उस जगह पे वैसे ही पनप सके, शायद हमसे हमारा छीना हुआ बचपन फिर से लौट के एक बार कह दे कि आ जाओ, और फिर से उसी नदिया के पानी में अपना प्रतिबिंब देखो। नमस्कार।